हे फ्रेंड्स, 12 ऐसे प्लांट जो ग्रो हो जाते हैं कटिंग से और उस स्मॉल प्लांटर के लिए बेस्ट हैं। पहला है पर्पल हर्ट, सेकंड इज फर्न, थर्ड इज एनी टाइप ऑफ कैक्टस, नेक्स्ट है मदर ऑफ थाउजेंड एंड जेंट प्लांट जो कि एक छोटे से पॉट में ग्रो है। पर्पल एंड ग्रीनी रियो प्लांट, अजवाइन, सबका फेवरेट मनी प्लांट, नासा अप्रूव्ड स्नैक प्लांट, अम्ब्रेला पाम, एगेव प्लांट एंड मेरा फेवरेट सिंगोनियम प्लांट एंड लास्ट वन टर्टल वाइन जो गर्मियों के लिए हैंगिंग पॉट के लिए बेस्ट है। हियर इज माई क्यूटीज, हैप्पी गार्डनिंग।